कैसे हैं आप सब? ठीक, अल्लाह ताला आपको खुश रखे, आबाद रखे। आज हम बनाने जा रहे हैं हल्दी की चाय। जैसे कि ये देसी लेनी है कि हम 2 कप पानी ऐड करेंगे। 2 कप पानी ऐड करेंगे। उसमें अब थोड़ा सा पानी और ऐड करेंगे ताकि अच्छी तरह से ये पककर 1.5 कप बन जाए। आधी चम्मच हल्दी की ऐड करेंगे। 1 टुकड़ा दालचीनी का, 2 जवे लहसुन के, 2 पीसीस अदरक, 3 छोटी इलायची। इसको उबाल आने तक इसका वेट करेंगे। अब इसमें अच्छी तरह इसको पकाएंगे। इतना पकाएंगे कि ये 1.5 कप रह जाए। माशाल्लाह माशाल्लाह, इतना अच्छा मज़ेदार सा कहवा हल्दी चाय रेडी हो गया है। अच्छी तरह से ये कहवा रेडी हो गया है। अब इसको 1 कप रह जाएगा। मज़ेदार सा कहवा। अब इसको आधा नींबू का रस ऐड कर सकते हैं। अच्छी तरह इसको मिक्स करेंगे और एंजॉय किए। नज़ला ज़ुकाम के लिए, खांसी के लिए बेहद मुफीद है। ये पट्ठों और कमज़ोर को दूर करती है, मजबूत करती है। एंजॉय कीजिएगा। शेयर, लाइक, सब्सक्राइब कीजिएगा।